ये बात तुम्हारा दिमाग हिला देगी। धरती का सबसे ज्यादा ज्वालामुखी वाला इलाका यहीं पर है। पैसिफिक ओशन में एक घोड़े की नाल जैसा इलाका है जिसे रिंग ऑन फायर कहते हैं। दुनिया के 75% ज्वालामुखी और 90% भूकंप यहीं आते हैं क्योंकि यहां पर टेक्टोनिक प्लेट्स टकराते हैं। जब ये प्लेट्स टकराते हैं तो भूकंप आते हैं और ज्वालामुखी फटते हैं। जापान से लेकर चिली तक रिंग ऑफ फायर लाखों लोगों को प्रभावित करता है। और यहां सिर्फ तबाही ही नहीं होती, ज्वालामुखी की मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है जिससे खेतीबाड़ी अच्छी होती है। तो अगली बार जब आप पैसिफिक ओशन के बारे में सोचें तो याद रखना, यह सिर्फ एक शांत समंदर नहीं है, यह तो आग का गोला है। नया सीखते रहो दोस्तों। कृपया इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करें और जानें और सीखें।